ये अपना पॉपुलर शाफ्ट है और इसका क्रॉस बेयरिंग हो चुका है डैमेज, तो मैं इसको रिप्लेस कर रहा हूँ और मैं इसके बारे में भी बताऊंगा कि ये बेयरिंग का क्या काम है और बेयरिंग डैमेज हो जाने से क्या नुकसान है। बेयरिंग का काम ये रहता है कि ये आपका शाफ्ट के साथ में कनेक्ट रहता है पीछे का डिफरेंशियल तक। आप जब भी गियर चेंज करते हो ना, तो पीछे वाला जो चक्का है वो घूमने लगता है। फर्स्ट काम यही है। और दूसरा, आपका नुकसान क्या है ये भी मैं बताता हूँ। नुकसान ये है, अगर वायरिंग डैमेज हो जाने पे आप अगर उसी कंडीशन में चलाओगे तो टेलक्रॉन यानी जो आपका डिफरेंशियल में जो पिनियन है वो टूटने का सबसे ज़्यादा चांस होता है। आप इस कंडीशन में अगर आप ड्राइव कर रहे हो तो बहुत सारे इसमें से साउंड आपको अंदर तक फील होगा। दूसरा, आप इस कंडीशन में ड्राइव ना करें, आपके अगल बगल कोई भी लोकल मैकेनिक से जल्दी इसको रिप्लेस करवा लें।